आजकल बहुत सारे लोगों को खांसी, नज़ला, जुकाम हुआ है और बुखार हुआ है। ये सब बीमारियां जो है ये 2-3 किस्म की वजह से होती हैं। देखिए, एक होता है इन्फ्लुएंजा वायरस। इन्फ्लुएंजा वायरस की वजह से वैक्सीन लग जाती है, वो उस तरह नहीं होता। उसके बाद आता है कॉमन कोल्ड। कॉमन कोल्ड जो है वो 200 किस्म के मुख्तलिफ वायरसेस की वजह से हो सकता है। और तीसरी जो इसकी वजह है वो है एलर्जी की वजह से, एलर्जिक रिनाइटिस जिसे हम कह सकते हैं। और ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से भी हो सकता है। तो अब ये जितनी बीमारियां हैं इन सब में नज़ला, जुकाम, बुखार, खांसी, ये सब किस्म की अलामत आती हैं। और लोग जो है वो सेल्फ मेडिकेशन करते हैं। मैं इसलिए सेल्फ मेडिकेशन को डिस्करेज करता हूँ, क्योंकि इन सब के अंदर थोड़ा सा इलाज जो है वो मुख्तलिफ है, थोड़े से इसकी प्रिकॉशन जो है वो मुख्तलिफ है। इसलिए मैं वो कहता हूँ कि अपने डॉक्टर को लाजमी दिखाएं ताकि आपको वो सही दवाई दे सके। और इसके ऊपर मैं कल एक लॉन्ग वीडियो भी अपलोड कर रहा हूँ, वो वीडियो लाजमी जाके मेरे चैनल पे देखें ताकि आपको इनके बारे में समझ आ सके।